हम लोग गए दोस्तों। आज हम लोग निकल चुके अपनी राइड पे। छोटी सी राइड है इधर ही नज़दीक में। और आज हमने अपनी फेवरेट टी शर्ट पहन ली है। चलो निकलते हैं अपनी राइड पे। चलो कोई स्टार्ट तो इंजन कर दिया अभी हम लोग ने। पेट्रोल थोड़ा कम है, भराना पड़ेगा। वेलकम गाइस ए लॉन्ग डे। बोले तो 5 महीने का गैप हो चुका वीडियो में। बीच में मैंने एक वीडियो बनाया था, लेकिन सीन ये था कि वो मेमोरी कार्ड करप्ट हो गया। फिर मेरे को दूसरा मेमोरी कार्ड लेना पड़ा। अभी तो हम लोग जा रहे हैं रॉन्ग वे से। ठीक है, हम लोग अभी जा रहे हैं बीकेसी से थोड़ा घूमते घूमते वीडियो कैप्चर करते करते आएंगे अभी। अब बताए एक मोटरसाइकिल कैसे है। मैंने अभी तक चला चुके 330 किलोमीटर तो चला चुका हूँ मैं अभी। कैसा है, क्या एवरेज है, क्या है, कैसा टॉर्क है इसका, सब उसके बारे में बातें करेंगे रिव्यू जैसे। ऐसे समझ लो आप। चलो लेफ्ट मारा जाए। हाँ, ये यार दूध वाले सबसे ज़्यादा निकलते हैं, गाय करते हैं, इनका तो ध्यान से चले। और थोड़ा माफ़ी चाहता हूँ, आज मेरा थोड़ा गला बैठा हुआ है क्योंकि क्लाइमेट चेंज हुआ, उससे भी फ़र्क पड़ा लगता है मुझे। बहुत सारे वीडियो में मुझे कमेंट भी आएगा तेरा तो मेडिकल है तो खुद दवा ले सकता है। वो बात सही है, लेकिन क्या बताऊँ भाई, ये गाड़ी स्पोर्ट्स मोड में डालने के बाद इतनी ज़बरदस्त चलती है। परफॉर्मेंस मोड में खाली एवरेज कम मिलता है, खाली 2-3 किलोमीटर का फ़र्क पड़ा है, लेकिन क्या परफॉर्मेंस मोड हो। ये देखो आप पिकअप देखो इसका परफॉर्मेंस मोड पे। क्या भागती है, भागती बोलते तो उड़ती गाड़ी ऐसा लग रहा है। अरे चच्चा लोग साइड पे हो जाओ। ओ सीट वाले भैया लेफ्ट में मार रहे। आजा बाजू खाले काजू। नहीं क्या औसम है परफॉर्मेंस मोड में डालने के बाद गाड़ी उर्र करके चलती है। और इकोनॉमिक मोड में डालता ऐसा लग रहा है यूनिकॉर्न चल रही जैसे, या पल्सर एनएस। लेकिन रॉयल एनफील्ड ने अपनी गाड़ियों का वही फील आज भी दे रखा है जो इतने 50-60 सालों से। एक्चुअली 100 साल होने हैं। ये जय श्री राम। रॉयल एनफील्ड ने अपने टॉर्क को ऐसा रखा आज भी वैसा। टॉर्क इसका 39.4 है, लेकिन आज भी इस गाड़ी चौथे गियर में ऐसी उड़ जाती है। ऑसम भाई। बीकेसी में आप 6 बजे आएंगे तो आप पूरे रोड है ना यहाँ पे पैक मिलता है, क्योंकि इन लोग अपना काम करते हैं ना। सब क्रेन वेन खड़ी रहती है, तो रिस्क नहीं लेते, इसलिए रोड क्लोज ही कर देते हैं। एक डिवीजन कुछ ही लगा देते हैं। लिखा है गो स्लो, मतलब हम तो चल रहे भाई 63 पे, तो स्लो ही चल रहे हैं ऐसे तो। देखो बहुत लोग पूछते हैं आप लोग लंबी राइड में आते हो तो आपको डर लगता होगा। मैं नहीं बाबा, हम लोग तो छत्रपति शिवाजी महाराज को याद करते हुए थ्रॉटल देते गाड़ी भागती है। जय श्री राम। ओह माय गॉड, 84 में चली गई, मुझे भी पता नहीं चला। रेड सिग्नल, आई थिंक वी वांट टू स्टॉप हियर आल्सो। भैया जी क्या करे, रुक जाए, देखते हैं। रुक तो गए अभी। ओहो, रिक्शा वाला नहीं रुक गया लगता है। फिर अपन की रुके, अपन भी चलते। जय श्री राम।
जैसे हनुमान जी बोलते थे ना। भाई इसका फील देखिए, जो जो मैं स्पोर्ट्स मोड के लिए आपको बोल रहा था ना, जो पिकअप का गाड़ी का। रॉयल एनफील्ड ने क्या चीज बना दी। थोड़ा सा वाइब्रेशन है लेफ्ट साइड में मेरे हो रहा है फुट में, बस बाकी गाड़ी A1 है। ये देखो गाड़ी 40 पे आ चुकी थी और 5th गियर पे थी, हॉटल दिया, गाड़ी वापस 65 पे आ गई। ऑसम भाई, क्या बनाया इस बार रॉयल एनफील्ड ने। ओह शिट यार, यहाँ पे राइट मारने का जगह था यार। ओ भाई साहब, अभी 2 सिग्नल अपने को क्रॉस करने पड़ेंगे। इधर से मार सकते कि नहीं है, देखते हैं जरा। मान लो भैया, कोई देख रहा नहीं है और कैमरे भी नहीं है यहाँ पे। एक्चुअली ये कैमरा बोलता है उसको, थोड़ा देसी भाषा बोलने में अच्छा लगता है हमारी मारवाड़ी में। ये अपनी मायर भाषा है, बोलनी चाहिए, तो हम लोग कैमरा को कैमरा बोलते हैं। और जो गाड़ी होती है स्कॉर्पियो, लोग उसको स्कॉर्पियो बोलते हैं, हम भी स्कॉर्पियो बोलते हैं, लेकिन देसी भाषा बोलने में मजा आता है, स्कॉर्पियो। और भाई ये बताना चाहता था आज, तो इस गाड़ी में क्या क्या है, और परफॉर्मेंस बोर्ड के बारे में बात कर रहा था ना, क्या चीज़ें बताता हूँ। अभी गाड़ी इग्निशन ऑन है, अभी ये जैसे मोड का बटन है, मोड, अब ये दबाऊंगा ना पूरा क्लस्टर चेंज हो जाएगा। 5 सेकेंड तक दबा के रखना है। ये देखिए क्लस्टर पूरा चेंज हो गया। इसमें आप ये जॉयस्टिक दी हुई है अपने को, आप जॉयस्टिक से देखेंगे ना तो लेफ्ट राइट, इसमें एवरेज कितना किलोमीटर है, कितना टाइम लग रहा है, ये बाकी एक्सेट्रा कुछ भी हो सकता है। और इस पर जाएंगे ना अपने को मैप भी आएगा, मैप भी अपने को आर की ऐप रहती है, उससे कनेक्ट होता है। और ये हमारा पेट्रोल का स्पीडोमीटर, ये अपर डिपर, और सेकंड बाद वापस हमको वही करना पड़ेगा, प्रेस करके रखना पड़ेगा। दबा के रखा 4 सेकंड, 4-5 सेकंड, ये चेंज हो गया क्लस्टर। और इसमें अभी आपको जॉयस्टिक से और एक चीज़ और दिखा सकते हैं। अब इसको आप राइट साइड में क्लिक करेंगे तो ये देखिए अभी गाड़ी कितना मैंने रिसेट किया हुआ था घर से, 6.6 किलोमीटर चल चुकी है और 20 का एवरेज दे रही है मुझे। ये सेकंड ट्रिप, ये फ्यूल अभी इसमें इतना पड़ा है, मतलब इतना किलोमीटर चल सकते हैं, 239 किलोमीटर। फ्यूल कंजम्पशन वो चलाने के टाइम पे आपको बताएगा कि ये स्पीड पे चलेगा, क्या एवरेज दे रही है, क्या एवरेज मिलने वाली है आपको, किस हिसाब से चला जाए। वो वोल्टेज है, ये आप हॉर्न, जैसे हर बुलेट गाड़ी में रॉयल एनफील्ड की ये मेन चीज़ है, ये वोल्टेज देती है। जैसा ही बजाएगा तो हॉर्न तो ये कम होता है। अभी गाड़ी का हॉर्न है ना, इसलिए जैसे हमने इसको गाड़ी को ऑफ कर दिया, अभी देखिए कैसे कम होना स्टार्ट हो गया। अब मैं लाइट भी ऑन कर दूंगा अपने मैकडॉक के, ये देखिए कम हो रही भाई। फैन भी चालू है नीचे, अभी मैंने लाइट भी बंद कर दी है। अब मैं इसको गाड़ी को ऑन कर दूंगा, ये देखो अभी ये स्टॉप हो गया है। और भी इसमें बहुत सारी चीज़ें नीचे, टेम्परेचर, इंजन टेम्परेचर, बस। बाकी भाई ऑसम गाड़ी है, मेरे को सबसे बेस्ट ये लगता है। और आज जो को मैं बोल रहा था ना परफॉर्मेंस मोड, जो बस समझा रहा था, वो ये वाला है। अभी वो किसा एक्चुअली किसा गाड़ी बंद करनी पड़ेगी उसके लिए हमें। नहीं यार, ये क्या बोल रहे हैं, मोड चेंज। गाड़ी को परफॉर्मेंस मोड में रखते हैं एक्चुअली अभी। और एक्चुअली इसमें एक चीज़ तो बताना भूल गया, ये एक बटन यहाँ पे दिया हुआ है जिसपे 1000 लाइट, चारों लाइट चालू होती है। और आज आपको गाड़ी का साइड से लुक बताता हूँ, मैकडॉक की लाइट भी लगा दी हम लोग ने। आगे हमने अपने महाराणा प्रताप जी के फ़ोटो लगाई है रेडियम में। थोड़ी गाड़ी गंदी हो चुकी है, जान दे, वॉश तो वैसे ही करा देंगे। हर शनिचर को मैं अपने वॉश कराता हूँ।
थोड़ी ऑफ रोडिंग हो गई मेरे से वीडियो बनाने के टाइम पे, लेकिन कैसी है भाई गाड़ी बताइए तो सही इसके बारे में कुछ। हिमालय 450 खाली गाड़ी। हमारे दोस्त मिल गए थे, एक्टिवा डियो, सॉरी एक्टिवा नहीं डियो लेके अभी जा रहे जयपुर। अभी मैं वीडियो बना रहा था, उनको मिले गए, लगता है राइडर ही है ये भी कोई, तो वो भी राइडर थे, लेकिन वो उससे कुछ फर्क नहीं पड़ता गाड़ी कौन सी भी हो आपकी, गाड़ी कौन सी भी है, नहीं कि 100 सीसी हो, आप चाहे तो स्प्लेंडर लेके लद्दाख जा सकते हैं। चलो भाई अब ये कंटिन्यू आते हैं अपने राइड पर। अरे भैया ये सब कहाँ से उतरा, ऐसा लग रहा है पूरी हलवा बट रहा है। एक्चुअली बेचारे संडे को भी काम पे, और संडे को हमारे ऐसे लोग राइड पे जाते हैं। चलना ही पड़ेगा। ईस्टर्न एक्सप्रेस हाईवे, वाह ईस्टर्न एक्सप्रेस हाईवे। रॉयल एनफील्ड की गाड़ी पे एक चीज़ तो मैं कहना चाहूँगा, आप कट वट नहीं मार सकते, छपाई गिरी नहीं कर सकते। ये रॉयल एनफील्ड है, गिर गई तो आपको भी लेके गिरेगी, और गिरेगी पहले तो दूसरी गाड़ियाँ तो लेके गिरती है, ये गाड़ी तो सीधा फेंकती है आपको। हाँ हाँ क्या सीनरी हो भाइयों, ऑसम यार। ले बीच बीच में थोड़ा CST आ गया, चला लो यार। इधर यार सब जगह वो बोर्ड देखता हूँ, आई लव घाटकोपर, आई लव लोनावाला, वो सब बोर्ड देखता हूँ, लेकिन कुर्ला में नहीं देखने मिल रहा है यार। आई लव कुर्ला, भाई कुर्ला को तुम देख समझो मत है कि कुछ नहीं है, ये सब बड़े बड़े नवाब और पटेल लोग रहते हैं इधर। गली में से आप देखेंगे ना तो सब फॉर्च्यूनर अच्छे निकलती है। मैं वापस बोल देता हूँ भाई, मैं बोल सकता हूँ फॉर्च्यूनर, लेकिन मेरे को देसी भाषा मारवाड़ी बोलने में मजा आता है। लोग सुबह सुबह अभी 7 बज चुके हैं और बड़े बड़े एयरफोन डाल के चल रहे पब्लिक। अभी मौसम ऐसा लग रहा है जैसा गाड़ी चल रहा है तो गाना गाने का मन कर रहा है। सुहाना मोहे मौसम है। भाग मिलका भाग मिलका भाग। हाँ देखो नेवी सेंटर, ये मोटी मोटी 12 फुट की दीवारें। हाँ भाई एक चीज़ तो बताना भूल गया कि गाड़ी ट्रैफिक में ऐसी हीट देती है या हालत ख़राब रहती है। पैर में ऐसी गर्मी लगता है, लद्दाख चलेगा तो लद्दाख में गर्मी नहीं लगे। यहाँ मस्त गली बनाए, ले घाट को में सब एंट्री नॉन एंट्री बहुत सारी रोड है। अभी तक मुझे ऐसा लग रहा है जैसे किसके घर पे मिलने जा रहे हैं।
तो वो आगे वाले सोचेगा अरे आइए गेस्ट आ गए। अभी ये खुला रास्ता है, अभी मैं बाइक चला रहा हूँ तो ऐसा फील नहीं हो रहा कि इतने हीट है, लेकिन ट्रैफिक में खड़े रहे तो मजबूत हीट होती है। पीछे वाले तक को हीट महसूस होती है कि आगे वाले बोलते हैं कि गाड़ी गर्म हो गई है। मैं कि नहीं, ये इसका नियम ही है, कोई चीज़ का फायदा देगी तो नुकसान भी देती है। अब ये देखो जगह देखो कितनी खाली है, और 7 बजे आओगे ना तो आपको इधर पैर रखने की जगह नहीं मिलेगी। अच्छा वो घाट गोवर मेरे से 10 किलोमीटर दूर है। हमारी गायिया देखो क्या हाल है इनका। इन गायों के वजह से हमारे साइड के राजस्थान में बहुत बड़े बड़े लोगों ने बलिदान दिए। बाबूजी राठौड़, गोगाजी महाराज, वीर तेजा जी, बहुत सारे नाम है। उज्जैनी वीर, मोहम्मद जी महाराज। बहुत लोग बोलते हैं ना गायों के वैसे ऐसा क्या है, आप लोग गायों के लिए इतना क्यों मरते हैं। कि हमारे हिंदुत्व के हमारी माँ जैसी है कि इसमें पूरे 33 देवी देवता का वास है। हमारा शिंदे साहब जी ने महाराष्ट्र में गाय को राष्ट्रीय पशु कर दिया है। शिंदे साहब का या मुझे बहुत अच्छा लगा। ओहो जावा मावा, ये महिंद्रा वाले जी की गाड़ी है, आनंद महिंद्रा जी की। अच्छी गाड़ी है लेकिन भाई बहुत मेंटेनेंस है इसका, जितना रॉयल एनफील्ड का भी नहीं है, उससे डबल है। गाड़ी है पिकअप पावर अच्छा, लेकिन आप लद्दाख नहीं ले जा सकते क्योंकि गाड़ी हाइट में बहुत, ग्राउंड क्लियरेंस बहुत कम है इसका। लेकिन गाड़ी का फील देखने है तो हार्ली डेविडसन जैसा है। वीडियो बहुत चल रहा है। यहाँ पे क्या लिखा है, राइट ना मारे, यू टर्न वाला, मतलब चलो मार के देख लेते। चलो दोस्तों, बाकी सब बढ़िया, वीडियो अच्छा बना, लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना, मुझे फॉलो भी कर देना। अरे मेरे कुल्ला का ये रास्ता तो ऐसा हो गया जैसा लग रहा है, जो बोलते हैं लद्दाख में कैसा क्या एक्सपीरियंस लेना अपने, वो कैसे वो ट्रेनिंग जैसी ट्रेनिंग। आ जाओ कुल्ला में यार, ना रोड बहुत मजबूत है इधर, पता नहीं क्या नाम है एरिया का, काला रोड शायद से। इधर आप प्रैक्टिस भी कर सकते हो भाई, गाड़ी कैसा है लद्दाख में, इधर एक एक्सपीरियंस ये मिलता अपने को।